दोस्तों नमस्कार। बेसिक नॉलेज सेंटर में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हम जो भी नई वीडियो डालें उसके आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आइए हम शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदी साहित्य के अंतर्गत आज हम जिस महत्वपूर्ण बिंदु पर चर्चा करने वाले हैं वो है अपना ध्वनि सिद्धांत। तो आइए करते हैं चर्चा। ध्वनि सिद्धांत, इनके प्रवक्ता थे आचार्य आनंदवर्धन। उनका प्रमुख ग्रंथ था ध्वन्यालोक, जो 19वीं शताब्दी में जिसकी रचना की गई थी। इसमें उन्होंने ध्वनि को काव्य की आत्मा माना था, यानी कि काव्य आत्मा ध्वनि रीति। इन्होंने जो ध्वनि को काव्य की आत्मा माना। आनंदवर्धन से पहले रस का विवेचन सिर्फ नाट्य तक ही केंद्रित था। काव्य में रस की चर्चा होती थी, पर रसास्वाद किस प्रकार होता है इसकी स्पष्ट व्याख्या नहीं हो सकी थी। आनंदवर्धन ने सौंदर्य की प्रतीति या फिर रस स्वरूप को व्यंग्यार्थ के रूप में स्थापित करके इस समस्या का समाधान किया था। आनंदवर्धन की बहुत बड़ी विशेषता यह थी कि उन्होंने अपने मत का प्रतिपादन करने के साथ ही उसे भारतीय चिंतन परंपरा के बीच में व्यवस्थित करते हुए रस के संपूर्ण सिद्धांत के रूप में प्रतिष्ठित किया, और साथ ही उन्होंने रीति, गुण, अलंकार आदि का भी काव्य प्रक्रिया में अंतर्भाव करते हुए उनका समुचित महत्व स्वीकार किया। अब आनंदवर्धन की इसे ध्वन्यालोक के जो ग्रंथ था, इसके और भी कई नाम थे, जैसे काव्यलोक, सैरध्यालोक, सैरध्या अवलोक, सैरध्यालोक, लेकिन प्रचलित नाम जो था वह ध्वन्यालोक ही था। अब आनंदवर्धन के इस ध्वनि सिद्धांत के कुछ विरोधी भी थे, या यूं कहे कि प्रबल विरोधी कौन थे। तो इसमें आते हैं प्रतिहारेंदु राज, कुंतक, भट्टनायक और महिम भट्ट और क्षमेंद्र आदि। ये ध्वनि सिद्धांत के प्रबल विरोधी थे। अब आगे बात आती है कि ध्वनि काव्य के कितने प्रकार होते हैं। तो इसमें आनंदवर्धन ने 3 प्रकार बताए हैं। ध्वनि काव्य, दूसरा है गुणीभूत काव्य और तीसरा है चित्र काव्य। अब इनके पर थोड़ी चर्चा करते हैं। ध्वनि काव्य, इस काव्य में वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ प्रमुख होता है, यानी कि व्यंग्यार्थ वाच्यार्थ से अधिक महत्वपूर्ण होता है, या यूं कहे कि वह काव्य जिसमें वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ का उत्कर्ष हो, वो ध्वनि काव्य है। एक उदाहरण के रूप में आप समझ सकते हैं, मैं आपको समझाता हूं। जैसे एक दो है, माली आवत देख के कलियन करी पुकार, फूली फूली चुन लिए काल्य हमारी बार। यानी वैसे सामान्य रूप से सरस्वती दृष्टि से दोहे को देखें तो इसमें सामान्य अर्थ माली और कली वाला है, इसको सामान्य अर्थ कहा जा सकता है। लेकिन इसमें व्यंग्यार्थ, अगर इस व्यंग्यार्थ के भाव से लेते हैं तो जीवन की क्षण भंगुरता को ये दोहा व्यक्त कर रहा है। यानी कि काल, यानी कि मृत्यु इस संसार से एक एक को उठा रहा है। यह कटु सत्य है। आज एक की बारी है, कल दूसरे की बारी है, परसों तीसरे की बारी है। इस दोहे का यही कवि का अभिप्रेत अर्थ है और यही प्रतीयमान अर्थ भी है। अब बात आती है कि प्रतीयमान का क्या अर्थ है। सामान्य तौर पर भविष्य में प्रतीत होने वाली बातें जो होती हैं, संभाव्य बातें, उसे हम प्रतीयमान कह सकते हैं। तो प्रतीयमान अर्थ होने से ही यह ध्वनि काव्य है और इसे हम उत्तम काव्य की कोटि में गिनते हैं। अब बात आती है गुणीभूत काव्य की। इस काव्य में वाच्यार्थ या तो व्यंग्यार्थ के समान महत्व का होता है या फिर उससे अधिक प्रभावी होता है। वाच्यार्थ ज्यादा प्रभावी होता है इसमें, ये विषय ध्यान की बात है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जिस काव्य में शब्दों का अर्थ ज्यादा महत्व रखता हो, व्यंग्यार्थ का इतना महत्व नहीं हो, वो काव्य गुणीभूत काव्य होता है और उसको मध्यम काव्य कहते हैं। अब चलते हैं तीसरे नंबर काव्य के पर। तीसरा है चित्र काव्य। इस काव्य में व्यंग्यार्थ का अत्यंत अभाव होता है, या नितांत अभाव होता है। उसमें केवल शब्दगत और अर्थगत चारुता ही रहती है। यानी जिस काव्य में सिर्फ शब्द ही शब्द हो, या यूं कहें कि जिस काव्य में शब्दों का महत्व अधिक हो, वहां चित्र काव्य होता है और वो अधम कोटि का काव्य होता है। अब आगे चलते हैं ध्वनि के
3 भेद बताएंगे। ध्वनि के 3 भेद कौन कौन से हैं वो हम देखते हैं। वैसे तो आचार्यों ने ध्वनि के 51 भेद बताए हैं दोस्तों, आचार्यों ने ध्वनि के 51 भेद बताए हैं। लेकिन क्योंकि ये जो ध्वनि जो है इसका मूल आधार शब्द शक्तियां है, इस कारण से इस आधार पर ध्वनि के 3 भेद ही जो है बताए हैं। वो कौन कौन से हैं? अभिधामूला ध्वनि, लक्षणमूला ध्वनि और व्यंजनमूला ध्वनि, ये 3 भेद हैं। इनकी परिभाषा देखते हैं। इस ध्वनि में अभिधामूला ध्वनि, इस ध्वनि में सबसे पहले अभिध्यार्थ निकलता है, फिर व्यंग्यार्थ की प्रतीति होती है। लक्षणमूला ध्वनि है, इस ध्वनि में लक्ष्यार्थ के उपरांत ही इसमें व्यंग्यार्थ की प्रतीति होती है। और व्यंजनमूला ध्वनि है, इस ध्वनि में ध्वनि का मूल आधार व्यंग्यार्थ ही होता है, इसका मूल आधार व्यंग्यार्थ ही है। अब बात आती है कि ध्वनि का महत्व क्या है, ध्वनि का क्या महत्व है। ध्वनिवादी आचार्यों का व्यापक अर्थ ग्रहण, ध्वनिवादी आचार्यों ने जो ध्वनि का व्यापक अर्थ ग्रहण करते हुए उन्होंने रस, अलंकार, रीति, औचित्य आदि सभी तत्वों को ध्वनि का सहायक उपादान मानते हुए ध्वनि सिद्धांत ने काव्य में व्यंग्यार्थ के महत्व को प्रतिपादित किया था। तथा रस ध्वनि को काव्य की आत्मा के रूप में प्रतिष्ठित करने में ध्वनि संप्रदाय का योगदान रहा है। दोस्तों, इस संप्रदाय के अनुसार रस व्यंजना का व्यापार है, वह व्यंग्य ही होता है। यही रस ध्वनि काव्य की आत्मा है। ध्वनिवादियों का यह मत भी है कि केवल शब्दार्थ ही काव्य नहीं होता है, अपितु उसमें ध्वनित एवं व्यंजित होने वाला अर्थ काव्य है। ध्वनि की सत्ता व्यंग्यार्थ पर आधारित है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि ध्वनि व्यंजना व्यापार है। इसलिए आचार्य आनंदवर्धन ने रस ध्वनि को सर्वाधिक महत्व दिया था। आनंदवर्धन के अतिरिक्त जिन आचार्यों ने ध्वनि संप्रदाय में अपना योगदान दिया था उनमें से अभिनवगुप्त हैं, आचार्य मम्मट हैं, विश्वनाथ हैं और पंडितराज जगन्नाथ प्रमुख हैं। प्रतीयमान अर्थ की महिमा का प्रतिपादन इन्हीं सब आचार्यों ने किया था। दोस्तों, वास्तव में प्रतिभा संपन्न कवि ही जो है व्यंग्यार्थ से युक्त काव्य की रचना कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही और इसी आशा के साथ कि अगले वीडियो में फिर आपसे मधुर मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल।